नमस्कार साथियों, बैजी के चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप लोग? साथियों, आज आप लोगों को देसी नुस्खा बताने जा रहा हूँ। जिस भाई बहन के सूखी खांसी, बलगम खांसी, काली खांसी आ रही हो, साथियों जिस भाई बहन के सूखी खांसी, बलगम खांसी आ रही हो और खांसी से लगातार परेशान हैं, तो साथियों देसी नुस्खा आपको बताने जा रहा हूँ। ये नुस्खा नोट कर लीजिए। साथियों, जिस भाई के खांसी आ रही हो वो अदरक पीस लें और उसमें थोड़ा शहद देसी मिलाकर चाटने से आपको बहुत राहत मिलेगी साथियों। और थोड़ा अजवाइन बारीकी पीस लें गुनगुने पानी के साथ, इसको सेवन से आपको बहुत लाभ होगा। साथियों, आप शाम को जब भी सोएं तो थोड़ा अदरक भूंज लें, उसको टॉफ़ी तक धीरे धीरे चूसते रहने से आपको खांसी में बहुत अच्छा लाभ होगा। साथियों, ये नुस्खा बहुत अच्छा है। इसको लगातार सेवन से आपकी जो भी खांसी आ रही है इससे बहुत अच्छा लाभ होगा। साथियों, यदि वीडियो हमारा आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।